और इसको किस तरह से चलाया जाता है, इससे आप क्या क्या कार्य कर सकते हैं। तो देख लीजिए हमारे पास ये 4 मॉडल के यहाँ पे तवा रखे हुए हैं, जो एक कटर होते हैं जो हम ग्राइंडर पे लगा के यूज करते हैं। तो हमारे पास 4 कलर के देख लीजिए और चारों अलग अलग मॉडल के हैं और इनका क्या कार्य होता है। तो आपको हम एक एक करके चारों के बारे में आपको हम बताएंगे और किस तरह से इस पर लगाए जाते हैं ग्राइंडर पे, वो भी हम बताने वाले हैं। हम किस तरह से चलाएँगे और इसमें देख लीजिए ये हमारा एक हैंडल दिया होता है और इसको कैसे लगाना होता है। तो आप देख लीजिए ये दोनों साइड में हमारे ऑप्शन दिए होते हैं, आप जिस तरफ को चलाना चाहें। जैसे हमारे लेफ़्ट हैंड की तरफ चलाना है तो आप इस साइड में कर सकते हैं और राइट हैंड की तरफ चलाना है तो आप इस वाले पॉइंट पर कर सकते हैं। किस तरह से इसको हम इस तरह से अब हम इस पर लगा लेंगे। देख लीजिए इस तरह से हम इसको लगा लेंगे। ये हमारा लग गया है। और दोस्तों अब इस पर हम ये देख लीजिए ये चाबी का क्या कार्य होता है। ये चाबी से हम इस वाले पॉइंट को खोलते हैं। इसको इस तरह से हम लगाएंगे और इस तरह से इसको हम खोल लेंगे। तो ये अब हमारा खुल चुका है। देख लीजिए ये हमने खोल लिया है। उससे पहले आपको एक ये कवर दिखता है, देख लीजिए ये कुछ कवर इस तरह से दिखता है और ये हमारा बहुत सेफ्टी कवर होता है। इसको आप दोनों साइड लगा सकते हैं। आप इस साइड को अगर आपको कटर चलाना है तो इस तरह से आप इसको लगा सकते हैं, ताकि अगर आपका कटर चलाते समय अगर आपका ये पत्ता टूटता है तो ये आपके तरफ नहीं आएगा, तो इससे आपको कोई नुकसान नहीं होगा। ऐसे चलाते समय कुछ भाई हमारे चलाते हैं और ये सेफ्टी कवर नहीं लगाते हैं और जब ये पत्ता टूट जाता है तो उनके चोट लग जाती है, कट जाते हैं। तो दोस्तों इसको आप ज़रूर लगाएं। किस तरह से इसको लगाएंगे तो पहले आपको हम ये लगा करके दिखाते हैं। इसको हम इस तरह से रख लेंगे और इसको ऐसे करके आपको बिठा देना है। बिठाने के बाद में ये वाले पेंच को आपको पेचकस से टाइट कर देना है। तो इस सेफ्टी कवर को हमने इस पर लगा लिया और अच्छे से टाइट कर लिया है। तो दोस्तों इसको लगाने के बाद टाइट करना ना भूलें, इसे टाइट ज़रूर कर लें, नहीं तो आपका चलाते समय अगर आपका ये कवर खुल जाता है तो आपको चोट भी लग सकती है। तो दोस्तों इसको अच्छे से टाइट करें। और अब हम आपको ये पत्तों के बारे में बताते हैं। तो ये पहला पत्ता आप देख लीजिए ये हमारे पास है, इसको किस तरह से लगाया जाता है और ये आपको कब लगाना है। जब दोस्तों आपको कोई भी टाइल काटना है, मतलब आपको पत्थर काटना है, तब ये आप इस्तेमाल करते हैं। और इसको किस तरह से लगाया जाता है तो आप इस साइड में इसको इस तरह से पलटिए और इस तरह से इसमें रख दीजिए। इसको रखने के बाद में आप ये वाला आप नट उठाइए और इस पर रख के इसको इस तरह से घुमा दीजिए। इसको हमने घुमा दिया है। और अब इसके पीछे साइड में देख लीजिए ये हमारा एक बटन दिया होता है। टाइट करने से पहले आपको ये बटन अंदर की तरफ दाबना होता है। जब आप इसको अंदर की तरफ बिठा लेंगे तब आप इसको अच्छे से टाइट कर पाएंगे, नहीं तो आपका ये टाइट नहीं होगा और ये फ्री घूमता रहेगा। तो किस तरह से हम इस बटन को बिठाएंगे, इसको अब हम इस तरह से घुमाएंगे और ये बटन हमारा अंदर की तरफ चला जाएगा। अभी देखिए इसको हम बिठा लेते हैं। ये देखिए हमारा बटन अंदर की तरफ बैठ गया है। और अब हम इसको लेंगे और इस वाले पॉइंट पर इस तरह से करने के बाद में इसको अच्छे से टाइट कर लेंगे चाबी से। ये अब हमारा लग चुका है। देख लीजिए हमारा ये चालू करने का बटन यहाँ पर पीछे साइड में लगा हुआ है। जब आप इसको इस तरह से करते हैं तो आपका ग्राइंडर चालू हो जाएगा, चलने लगेगा। और आपको बंद करना है तो आप इस तरफ को कर दीजिए और चालू। और आपको जब काटना है तो इस तरह से इस हैंडल को पकड़ लीजिए और इस तरह से पकड़ के आप काट सकते हैं किसी टाइल को। तो दोस्तों ये हो गई आपके पत्थर काटने का कटर। और अब इसको हम खोल लेते हैं। अब हम आपको बताते हैं दूसरे पत्ते के बारे में। इसको जब हम खोलेंगे इस तरह से देख लीजिए ये घूम रहा है, तो आप इस तरह से नहीं खोल पाएंगे। तो आपको क्या करना होता है, यही जो हमने बटन आपको बताई थी, इस बटन को अंदर की तरफ ऐसे करके आपको दबा देना है और ये बैठ जाएगा। उसके बाद में आप इसमें लगा करके इसको खोल लीजिए। इसको हम खोल लेते हैं। तो अब इसको हमने हटा दिया है। अब ये जो हमारा होता है देख लीजिए, ये वाला आप पत्ता लगा करके किसी भी सरिया या किसी भी लकड़ी, किसी चीज़ को भी आप, टीन है जैसे कोई भी आइटम है, आप ये काट सकते हैं। तो इसको भी इस तरह से रख लें और इसी तरह से इसको भी आप लगा के
टाइट करके चला सकते हैं इसी तरह इस साइड से। और ये तो हो गया हमारा दूसरा पत्ता, इसको भी हम खोल लेंगे। अब ये पत्ता हमारा देख लीजिए, ये हमारा पत्ता दोस्तों ये हमारा मोरंग वाला होता है। तो दोस्तों इसको आप लगा करके किसी भी लोहे पर आप रेगमाल की तरह यूज कर सकते हैं। किसी भी लोहे का जंग साफ़ करना है या किसी चीज़ में धार आपको लगानी है तो आप ये वाला पत्ता लगा करके उसमें धार बना सकते हैं, किसी भी लोहे की पाइप का जंग साफ़ कर सकते हैं। दोस्तों इसको इस यूज में लिया जाता है और इसको इस साइड से नहीं दोस्तों इस साइड से ही कसा जाता है। इस तरह से रख के इसको टाइट कर लिया जाता है और ये नट लगा दिया जाता है और अच्छे से टाइट कर लिया जाता है। तो दोस्तों ये तो हमारे थे काटने वाले कटर। तो दोस्तों इनके बारे में हमने बताया। और जो ये आप लगाते हैं, जो ये हमारा रेगमाल है, तो दोस्तों जब इसको आप लगाते हैं तो आपको ये सेफ्टी कवर आपको खोलना पड़ेगा, क्योंकि आपको काटना नहीं, आपको रेगमाल लगाना है। जब आप इसको खोल लेंगे तो अच्छे से आप उस पर फिटिंग कर पाएंगे और अच्छे से रेगमाल लगा पाएंगे किसी चीज़ पर भी। तो दोस्तों ये हम अब खोल लेते हैं। अब ये हमारा लास्ट वाला चक्का देख लीजिए, ये हमारा दोस्तों ये हमारा फाइबर का होता है। तो दोस्तों ये हमारा काम करता है किसी चीज़ पर रेगमाल जब आपको लगाना हो किसी लकड़ी पर, ये लकड़ी के लिए होता है। ये जैसे आपके दरवाजे हैं, विंडो हैं या किसी चीज़ लकड़ी के कार्य के लिए ये वाला फाइबर वाला पत्ता आता है। तो इसको इसी तरह से आप लगा लीजिए और किसी भी लकड़ी का आप अच्छे से रंदा लगा सकते हैं, मतलब उस लकड़ी को चिकना कर सकते हैं। ये हमारे थे देख लीजिए सरिया काटने का और ये पत्थर काटने का। तो दोस्तों ये जब आप लगाते हैं तो आपको ये सेफ्टी कवर आपको लगाना पड़ता है। और जब आप ये लगाते हैं देख लीजिए जो रेगमाल वाला पत्ता होता है, जो हमारे रेगमाल के पत्ते हैं, जब आप इनको लगाते हैं तो दोस्तों आपको ये सेफ्टी कवर खोलना पड़ता है, क्योंकि ये जब आप रंदा लगाते हैं तो इसका कार्य नहीं रहता है। तो इसको ज़रूर खोल लें, उसके बाद में आप इसको लगाएं। और अगर आप ये कटर वाले पत्ते यूज करते हैं तो आप ये सेफ्टी कवर ज़रूर लगाएं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी, और वीडियो पसंद आई हो तो एक लाइक ज़रूर करें।